Hello everyone, today we are going to solve the questions of amalgamation. The introduction part, accounting treatment and how to calculate the purchase consideration is already covered in previous videos, the link of which is given in the description. Let us now start solving the questions. Our first question is, X Company Limited agrees to take over the business of Y Company Limited, that is X ne Y ka business jo hai, wo take over kar liya hai. Whereas the consideration being the assumption of trade liabilities of rupees 50,000, payment of cost of liquidation rupees 2,000, redemption of B debentures of rupees 2 lakh at a premium of 10%, the discharge of A debentures rupees 4 lakh at a premium of 8% by the issue of 10% debentures in X Company Limited, and the payment of rupees 10 per share in cash, and exchange of 2 fully paid up rupees 10 shares in the X Company Limited at the market price of rupees 15 per share for every share in Y Company Limited. कहने का क्या मतलब है कि अगर Y Company के एक share के बदले में उसको X Company के क्या मिलेंगे? 2 shares जिसका फेस वैल्यू होगा 10 रुपीस का लेकिन मार्केट प्राइस होगा 15 रुपीस का. द शेयर कैपिटल ऑफ द वेंडर कंपनी, वेंडर का मतलब होता है सेलिंग कंपनी, कंसिस्ट ऑफ, जो इस केस में कौन सी कंपनी है, वाई कंपनी, कंसिस्ट ऑफ 20,000 शेयर्स ऑफ रुपीस 25 ईच फुल्ली पेड. कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ परचेज कंसिडरेशन. नाउ व्हाट इज कंसिडरेशन एंड व्हाट आर द मेथड्स ऑफ परचेज कंसिडरेशन, फॉर दिस यू नीड टू वॉच द प्रीवियस वीडियो. बट जस्ट टू ब्रीफ आउट हियर इज, परचेज कंसिडरेशन बेसिकली क्या होता है कि जो एक परचेजिंग कंपनी सेलिंग कंपनी को जो भी पेमेंट करती है फॉर परचेजिंग इट्स बिजनेस, दैट इज परचेज करने के लिए जो कंसिडरेशन पे होती है, दैट इज नोन एज द परचेज कंसिडरेशन. मीनिंग दैट इस केस में एक्स कंपनी वाई कंपनी को क्या पे कर रही है, दैट वुड बी द प्राइस और परचेज कंसिडरेशन. For this, you need to keep in mind that there are different methods, net payment method, net asset method and intrinsic value method. But here we will first place net payment method, because as I have already told in the previous video, that we should try to do that in the given question mein net payment method apply. Ho pae. First thing. Second thing you need to keep in mind that net payment method ke andar only payment made to shareholders will be considered and nothing else. Meaning that आपका इस पूरे question के अंदर ये वाला portion irrelevant है. सिर्फ इस portion में ही given है कि आपने shareholder को क्या pay करा है. जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि आपने एक share के बदले में 10 rupees का cash दिया है और एक share के बदले में 2 share दिए हैं 15 rupees के. So for by with the help of this information, you will be able to calculate the amount of purchase consideration. Now for this, see what we will do is, एक तो हमने क्या करा, cash payment, cash कितना, 20,000 shares, 10 rupees का, ठीक है, तो amount कितना हो गया, 2 lakh rupees, and again क्या given था, कि Y company के एक share के बदले में आपको क्या मिलेगा, 2 share, लेकिन आप यहाँ पे face value नहीं लोगे, यहाँ पर आप क्या लोगे, issue price, so thereby आपका क्या calculation होगा कि एक share company एक share के बदले में 2 share, unitary method apply करेंगे, तो 20,000 shares के बदले में into 2, that is आपको क्या मिलेंगे, 40,000 share, जिसका issue price कितना है 15, तो total आपका amount आ जाएगा 6 lakh के amount of shares हैं, 2 lakh का cash pay करा है, तो net payment के हिसाब से आपकी purchase consideration कितनी है, 8 lakh rupees की. So this is the basic question to calculate the purchase consideration with the help of the net payment method. Next we will start with the question जिससे हम purchase consideration निकालेंगे, net asset method से. So in that case you can refer to this question, that is our second question. अब इस question के अंदर हमारे क्या है कि दो कंपनी है X एंड Y कंपनी लिमिटेड, और उन दोनों की बैलेंस शीट जो है वो गिवन है, और आपको इन्फॉर्मेशन में क्या गिवन है, दैट टू कंपनीज एग्री टू अमेलगमेट एंड फॉर्म अ न्यू कंपनी कॉल्ड Z लिमिटेड. दैट इज क्या है कि इस केस में X एंड Y दो कंपनी है और दोनों ने अमेलगमेट करके एक नई कंपनी बनाई है, दैट इज Z कंपनी, which takes over the assets and liabilities of both the companies, that is X and Y. The authorized share capital of Z Limited is being given.
What is the important information given here is the assets of X Limited are taken over at a reduced valuation of 10% with the exception of land and building which is accepted at book value. कहने का क्या मतलब है कि जब Z X के assets को ले रही है तो वो उसको reduced valuation पे ले रही है, that is 10% reduce करके, that is 90% पे ले रही है. सिर्फ एक land and building ऐसी है जो वो book and book value पे ले रही है. Y company के लिए कुछ भी given नहीं है, तो हम assume करेंगे कि Y company के सारे assets जो है वो book value पे ही हमने take over करे हैं. Both companies are to receive 5% of the net valuation. Net valuation का मतलब ही क्या होता है, net asset method of their respective businesses as goodwill. इसका कहने का मतलब क्या है कि net asset या net worth के over and above 5% हम आपको किसका देंगे, goodwill का, that would be capital loss. Entire purchase price to be paid by Z Limited in fully paid up share in return for debentures in X Limited. Debentures of same amount and denomination are to be issued by Z Limited. You have to calculate the amount of purchase consideration. अब इस केस में हम कौन सा मेथड अप्लाई करेंगे, नेट एसेट मेथड, क्योंकि यहाँ पे एक टर्म गिवन थी नेट वैल्यूएशन. सो नेट एसेट मेथड के अंदर बेसिकली हमारा फॉर्मूला क्या होता है, द फॉर्मूला इज एसेट्स टेकन ओवर माइनस लाइबिलिटीज एंड दैट टू आउटसाइड लाइबिलिटीज विच इज इक्वल टू परचेज कंसिडरेशन. सो दोनों कंपनीज का निकालेंगे, एक्स एंड वाई का. अब इस केस में क्या है, एसेट्स सबसे पहले हम लेंगे. अब एसेट्स के केस में क्या है कि एसेट्स जो है एक्स के, उसमें गिवन था कि लैंड एंड बिल्डिंग जो है, आप देख सकते हो इधर लैंड एंड बिल्डिंग है 30,000 रुपीज की, और यहाँ पे मैंने 30,000 लिया है, बुक वैल्यू पे ही लिया है क्योंकि वो क्वेश्चन में स्पेसिफिकली मैंशन था कि ये बुक वैल्यू पर लिया. दूसरा, इस प्लांट एंड मशीनरी के केस में बाकी सारे एसेट्स जो हैं एक्स कंपनी के, वो उसने बोला था कि वो रिड्यूस्ड वैल्यूएशन पर है. तो मैंने क्या करा, प्लांट एंड मशीनरी 1,10,000, उसका 90%, दैट इज 10% कम करके 99,000. सिमिलरली स्टॉक 16,000 का है, 90% कम करके वो हो गया 14,400. डेटर्स 14,000 के हैं, वो कम करके हो गया 12,600. एक बात आपको माइंड में रखनी है कि कैश को हम कभी भी रिड्यूस नहीं कर सकते हैं वैल्यूएशन के अंदर. तो इवन इफ इट इज मेंशन्ड इन द क्वेश्चन, कैश का अमाउंट जो 3000 का है वो आप यहां पर 3000 ही लोगे. सिंस नथिंग इज मेंशन्ड इन रिस्पेक्ट ऑफ द वाई, तो वाई की वैल्यूज हमने एज इट इज ले लिया, दैट इज वी विल एज्यूम कि वो सब टेकन ओवर है बुक वैल्यू पे. तो ये एसेट साइड का टोटल है. अब इन केस ऑफ द लाइबिलिटीज वी विल ओनली टेक द आउटसाइड लाइबिलिटीज. तो अगर हम बैलेंस शीट की बात करें, तो बैलेंस शीट में देखिए लाइबिलिटीज साइड में हम इक्विटी शेयर कैपिटल नहीं लेंगे, ठीक है, ये इक्विटी शेयर होल्डर को बिलोंग करता है. डिबेंचर्स आउटसाइड लाइबिलिटी है वो लेंगे. रिजर्व फंड नहीं लेंगे बिकॉज इट ऑल्सो बिलोंग टू इक्विटी शेयर होल्डर. डिविडेंड इक्वलाइजेशन फंड नहीं लेंगे. ईपीएफ लेंगे क्योंकि वो एक आउटसाइड लाइबिलिटी है, इम्प्लॉइज को बिलोंग करता है. ट्रेड क्रेडिटर्स लेंगे और सरप्लस नहीं लेंगे, अगेन इट बिलोंग्स टू इक्विटी शेयर होल्डर. तो अकॉर्डिंगली वी विल ओनली टेक डिबेंचर्स, ईपीएफ और ट्रेड क्रेडिटर्स, ठीक है. सो वही हमने सोल्यूशन में लिया है. एज यू कैन सी डिबेंचर्स 20,000 रुपीज के, ठीक है. ईपीएफ जो है यहाँ पे 3000 का था तो 3000 रुपीज का. ट्रेड क्रेडिटर 10,000 के और वाई के 8,000. और ये है आपका लाइबिलिटीज का टोटल. नेट एसेट और नेट वैल्यूएशन कैसे निकालोगे, ए माइनस बी, दैट इज एसेट माइनस लाइबिलिटी, जो कितना आ रहा है 1,26,000. अब सिंस क्वेश्चन में ये गिवन था कि हम जो है उसको 5% देंगे किसका, गुडविल का, ओवर एंड अबव योर नेट एसेट. तो मैंने इसके अंदर क्या करा कि इसका 5% यहां पर एड कर दिया, दैट इज 5% ऑफ नेट वैल्यूएशन 6,300 एंड 3,000, एंड टोटल परचेज कंसिडरेशन हमारी आ जाएगी इन दोनों को क्लब करके, एंड दैट इज द फाइनल आंसर ऑफ योर क्वेश्चन. Now we will start with our full-fledged question, that is our third question, whereby this is the summarized balance sheet of Gunjan Limited and Konark Limited agreed to absorb the business of Gunjan Limited. What does it mean? Ki K, that is Konark Limited, आपकी purchasing company है and G यानी कि Gunjan company आपकी selling company है और Konark ने G को absorb कर लिया. So thereby अब क्या है कि उसने purchase consideration क्या pay करी है, दैट इज फर्स्ट टू पॉइंट. एक तो उसने क्या पे करा है, कैश पेमेंट
2.50 फॉर एवरी 10 रुपीज शेयर इन गुंजन लिमिटेड. यानी कहने का मतलब क्या है कि एक शेयर के बदले में 2.50 दिए हैं, और दूसरा उसने क्या करा है, इशू करा है 90,000 इक्विटी शेयर्स को ऑफ रुपीज 10 ईच, जिसकी फेस जिसकी इशू प्राइस कितना है 15 रुपीज का. तो ये दोनों आपका परचेज कंसिडरेशन का पार्ट है. आपको इस क्वेश्चन के अंदर और भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखी है. आपको करना क्या है, क्लोज करनी है बुक्स गुंजन लिमिटेड की. कैसे, रियलाइजेशन अकाउंट बना के, कोनाक लिमिटेड बनाकर अकाउंट बना के, शेयर होल्डर्स अकाउंट बना के एंड डिबेंचर्स होल्डर अकाउंट, और जो कोनाक लिमिटेड है दैट इज आपकी परचेजिंग कंपनी, इसके बुक्स में आपको क्या करना है, जर्नल एंट्रीज पास करनी है. सो नाउ वी विल सॉल्व द क्वेश्चन वन बाय वन. सबसे पहले हम क्या कैलकुलेट करेंगे, वी विल फर्स्ट कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ परचेज कंसिडरेशन. नाउ फॉर दिस इफ यू विल सी, यहाँ पे मैंने परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट करी है. आपको इसमें हमने पहले बताया कि इसने क्या करा है, एक तो कैश पेमेंट करी है कितनी, 2.5 फॉर एवरी शेयर इन गुंजन लिमिटेड. नंबर ऑफ शेयर एस शेयर कैपिटल कितनी है हमारी, 6 लाख रुपीज की, फेस वैल्यू 10 है, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, 60,000 शेयर्स, और एक शेयर के बदले में 2.50, तो 60,000 टू 2.50 150,000. इक्विटी शेयर्स कितने इशू करे हैं, जो हमारा सेकेंड पॉइंट था, 90,000 इक्विटी शेयर्स, जिसका आपका इशू प्राइस था 15, दैट इज 13,50,000, एंड टोटल अमाउंट ऑफ परचेज कंसिडरेशन कितनी हो गई आपकी, 15 लाख रुपीज की. नाउ फर्स्ट थिंग वी विल डू इज द रियलाइजेशन अकाउंट. सिंस ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, तो मैंने साइमल्टेनियसली जर्नल एंट्रीज भी आपकी रेफरेंस के लिए इस यहाँ पर दिखाई है. फॉर एग्जाम्पल जब हम रियलाइजेशन अकाउंट बनाते हैं तो सबसे पहली एंट्री क्या होती है कि हम अपना, सिंस गुंजन कंपनी जो है लिक्विडेट हो रही है, तो वो अपनी सारे एसेट्स और लाइबिलिटीज को क्लोज करेगी. तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले एसेट्स का डेबिट बैलेंस होता है, हम पे क्रेडिट करेंगे, तो रियलाइजेशन टू ऑल एसेट्स. नाउ वी विल सी इन रियलाइजेशन में हमने क्या करा है. सी एसेट्स कौन से हमारे, ये गुडविल, लैंड एंड बिल्डिंग, स्टॉक, डेटर एंड कैश, सारे के सारे मैंने क्लोज कर दिए, और मेरी एंट्री क्या थी, रियलाइजेशन टू एसेट. नाउ देखो, गुडविल 1 लाख की, गुडविल 1 लाख की, लैंड एंड बिल्डिंग 6,40,000 का, स्टॉक 1,68,000 का, डेटर 36,000 के, कैश के केस में मैंने क्या करा है, अगर आप यहाँ पर देखो तो कैश मेरा जो है वो 56,000 का था. अब इस केस में कॉस्ट ऑफ लिक्विडेशन कितने हैं, 5,000 रुपीज की. सिंस क्वेश्चन इज साइलेंट कि कॉस्ट ऑफ लिक्विडेशन कौन बियर कर रहा है, तो अगर आप मेरी फर्स्ट वीडियो में देखोगे तो मैंने रियलाइजेशन एक्सपेंसेस के केसेस एक्सप्लेन करे हैं, वेयर बाय अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो हम एज्यूम करते हैं कि सेलिंग कंपनी खुद ही बियर कर रही है लिक्विडेशन एक्सपेंसेस को. सिंस वो 5,000 का लिक्विडेशन एक्सपेंसेस खुद बियर कर रही है, तो उतना अमाउंट ऑफ कैश रिटेन कर लेगी. तो हमने इस 56,000 का ब्रेकअप दिखाया है, दैट इज 51,000 एंड 5,000 इन अवर रियलाइजेशन. कैसे, कैश अकाउंट 51,000 ये क्लोज करने के लिए, कैश रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पेड 5,000, टोटल और क्लब टुगेदर 56,000. दूसरा आपकी एंट्री क्या होती है जब बुक्स क्लोज करते हैं, जैसे हमने एसेट्स को क्लोज करा वैसे ही हम लाइबिलिटीज को भी क्लोज करेंगे. जर्नल एंट्री क्या होगी आपकी, लाइबिलिटीज टू रियलाइजेशन. सो देयर बाय लाइबिलिटीज टू रियलाइजेशन, तो सब सिर्फ आउटसाइड लाइबिलिटीज लेंगे. अब लाइबिलिटीज वाला अगर आप पोर्शन देखो, शेयर कैपिटल नहीं लेंगे, वो इक्विटी शेयर होल्डर को बिलोंग करती है. जनरल रिजर्व पीएनएल नहीं लेंगे, अगेन वो इक्विटी शेयर होल्डर को बिलोंग करते हैं. तो आउटसाइड लाइबिलिटीज सिर्फ हमारी बैलेंस शीट में कौन सी है, दो, दैट इज 12% डिबेंचर्स एंड क्रेडिटर्स, सिर्फ वही हमने क्लोज करा यहाँ पर. तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्रेडिटर्स लिए हैं, यहाँ पे डिबेंचर्स लिए हैं. उसके बाद हमारी एक जर्नल एंट्री क्या होती है, परचेज कंसिडरेशन ड्यू की एंट्री होती है. परचेज कंसिडरेशन ड्यू की एंट्री क्या होती है कि कोनार्क हमारा क्या है, परचेजिंग कंपनी, तो है डेटर है टू रियलाइजेशन. अब परचेज कंसिडरेशन टोटल हमारी निकली कितनी थी, 15 लाख की. सो ये है 15 लाख और 15 लाख, तो हमारी क्या हो गई यहाँ पर, कोनार्क लिमिटेड 15 लाख रुपीज लग गया. अब जैसे हम पीएनएल अकाउंट को क्लोज करते हैं वैसे हम रियलाइजेशन अकाउंट को क्लोज करेंगे, और जितना भी यहाँ पर क्या आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है एज अ बैलेंसिंग फिगर, दैट विल बिलोंग टू इक्विटी शेयर होल्डर, दैट इज रुपीज 6,20,000 का. नेक्स्ट हम क्या बनाएंगे, कोनाक लिमिटेड अकाउंट, दैट इज परचेजिंग कंपनी का जो अकाउंट है. इस केस में हम क्या करेंगे, एक फर्स्ट एंट्री
यहाँ पर आप देखो रियलाइजेशन अकाउंट 15 लाख कौन से लिए, यही वाले 15 लाख मैंने जो है यहाँ से यहाँ ले आई। एंट्री क्या थी, कोनार्क टू रियलाइजेशन, यहाँ पर भी मैंने रियलाइजेशन अकाउंट परचेज कंसिडरेशन ड्यू। जब परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज हो जाती है तब उस केस की एंट्री है ये वाली, दैट इज कि आप यहाँ पर एंट्री देख सकते हो, एंट्री होगी ये बैंक अकाउंट डेबिट 1,50,000, इक्विटी शेयर्स इन कोनार्क लिमिटेड 13,50,000 टू कोनार्क लिमिटेड, वही चीज मैंने यहाँ पर करी है, बैंक 1,50,000, इक्विटी शेयर्स इन कोनार्क लिमिटेड 13,50,000, तो ये अकाउंट हमारा क्लोज हो गया, दैट इज परचेस कंसिडरेशन ड्यू, परचेस कंसिडरेशन डिस्चार्ज। नेक्स्ट हमारा इक्विटी शेयर होल्डर का अकाउंट, इस केस में हम क्या करेंगे, सबसे पहला जो बैलेंस शीट में आइटम्स हमने नहीं ली थी, दैट इज कौन सी आइटम नहीं ली थी, एक ये वाली, दैट इज शेयर कैपिटल 6 लाख का, जनरल रिजर्व 1,70,000 का, पीएनएल 1,10,000 का, ये मैं यहां पर ट्रांसफर कर दूंगी, यही चीज मैंने यहां ट्रांसफर करी है। दूसरा इक्विटी शेयर होल्डर को हमने डिस्चार्ज कैसे करा, ये दोनों चीजें जो है बैंक और इक्विटी शेयर्स इन कोनाक लिमिटेड, एंट्री क्या होती है अकाउंट सेटलमेंट की, इक्विटी शेयर होल्डर टू बैंक टू इक्विटी शेयर्स इन के लिमिटेड, ये एंट्री को ही हमने यहां पर डाला है, दैट इज बैंक अकाउंट और इक्विटी शेयर्स इन कोनाक लिमिटेड। सिंपल सा लॉजिक है कि ये जो पूरी पेमेंट है जो ड्यू थी और वो हमने क्या कर दी यहां पर डिस्चार्ज। और एक और पॉइंट कि ये जो यहां पर प्रॉफिट आया था विच बिलोंग टू इक्विटी शेयर होल्डर, वो भी मैंने यहां पर क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया। नेक्स्ट अगर हम कहें तो हमने 12% डिबेंचर अकाउंट बनाना है, वो बहुत सिंपल है, सीधा मैंने ओपनिंग बैलेंस लिखा बैलेंस शीट का और उसे क्लोज कर दिया रियलाइजेशन अकाउंट में। लास्ट बैंक अकाउंट, अगर आपका बैंक अकाउंट के टोटल ऑफ बोथ साइड मैच कर जाते हैं इसका मतलब आपका सोल्यूशन करेक्ट है। क्या किया हमने, सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस जो बैलेंस शीट में गिवन था वो लिखा 56,000 का, फिर उसके बाद दूसरी जो हमारी जर्नल एंट्री थी कि मुझे क्या मिला था, कैश मिला था, यानी कि ये वाली जर्नल एंट्री बैंक टू कोनाक लिमिटेड 1,50,000, तो यही परचेज कंसिडरेशन। रियलाइजेशन का जो अमाउंट था 51,55,000 का ब्रेकअप, यानी कि ये वाला, ये हमने यहाँ पर लिखा है। और इक्विटी शेयर अकाउंट होल्डर को जो हमने पे कर दिया, दैट इज 1,50,000, जो हमारी ये वाली एंट्री थी इक्विटी शेयर होल्डर टू बैंक वाली। सो हमारा दोनों साइड का टोटल मैच कर रहा है, विच मीन्स अवर क्वेश्चन इज आवर सोल्यूशन इज करेक्ट। ठीक है, सो नेक्स्ट अब हम क्या करेंगे, हमने सारी गुंजन लिमिटेड का अकाउंट्स बना लिए, अब हम कोनाक लिमिटेड की बुक्स में जर्नल एंट्री पास करेंगे। फॉर दिस फर्स्ट एंट्री क्या होगी, परचेज कंसिडरेशन ड्यू की, दैट इज बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर्स ऑफ गुंजन लिमिटेड, परचेज कंसिडरेशन का अमाउंट जो हमने सबसे फर्स्ट स्टेप में कैलकुलेट करा था 15 लाख का। दूसरा क्या है कि जो भी उसने एसेट्स टेक ओवर करे हैं, जो भी उसने लाइबिलिटीज टेक ओवर करी है वो हम ले बोलेंगे। अब देखिए इस केस के अंदर क्या है, लैंड एंड बिल्डिंग जो है वो इस क्वेश्चन में गिवन है कि लैंड एंड बिल्डिंग मैंने कितने में टेक ओवर करी है, 12 लाख रुपीज में। ठीक है, तो मैं यहां पर भी क्या ले रही हूँ, 12 लाख रुपीज। ठीक है, स्टॉक कितने में टेक ओवर कर रहे हैं, 1,42,000 में, यहां पर भी मैंने क्या लिया है, 1,42,000। डेटर्स जो है वो फेस वैल्यू पर ले रहे हैं बट 5% का रिजर्व बनाकर, तो मैंने क्या करा, डेटर्स मेरे थे 36,000 के, तो मैंने यहाँ पर डेटर लिख दिया। ठीक है, और 5% का रिजर्व मैंने ऑपोजिट साइड में लाइबिलिटी साइड में रिकॉर्ड कर दिया, दैट इज 36,000 का 5% 1,800। लाइबिलिटीज जो है उस केस में क्या ले रखा है, ये वाला सी पॉइंट कि जो आपके इशू ऑफ सच एन अमाउंट ऑफ फुल्ली पेड 14% डिबेंचर कोनाक लिमिटेड 96% एज इज सफिशियंट टू डिस्चार्ज 12% डिबेंचर गुंजन लिमिटेड अ प्रीमियम ऑफ 20%। कहने का क्या मतलब है कि गुंजन लिमिटेड के जो डिबेंचर्स हैं हमने 20% प्रीमियम में उसको डिस्चार्ज करा है, तो मैंने क्या करा यहाँ पर कि टू 12% डिबेंचर्स कितने के थे वो 1 लाख रुपीज के। ठीक है, लेकिन यहाँ पर प्रीमियम है तो मैंने 20% का प्रीमियम लिख दिया और वो कितने के हो गए, 1,20,000 के। कैश अगर आप यहां पर देखोगे तो मैंने सिर्फ 51,000 लिया है, अगर आपको याद हो हमने रियलाइजेशन में ब्रेकअप किया था तो हमने 5,000 रिटेन कर लिए थे गुंजन कंपनी ने, क्योंकि रियलाइजेशन एक्सपेंसेस उसने गुंजन लिमिटेड ने बियर करे थे। नेक्स्ट आपका क्या है, बिजनेस परचेज अकाउंट जो हमने यहां लिया था वो हमने ऑपोजिट साइड क्या कर दिया, ये और ये क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया। अब इस क्वेश्चन इस केस में आपको बैलेंसिंग फिगर निकालनी होती है, अगर आप एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज करोगे तो यू विल गेट दिस अमाउंट,
परचेज कंसिडरेशन जो है वो कितना अमाउंट है, 15 लाख। तो बैलेंसिंग फिगर क्या है, परचेज कंसिडरेशन 15 लाख की थी, नेटवर्थ 12,87,200 थी, मीनिंग दैट मैं आपको अपनी नेटवर्थ से ज्यादा पेमेंट कर रही हूँ, तो मेरे को 2,12,800 का कैपिटल लॉस हुआ। इन शॉर्ट अगर मैं कहूं कि अगर बैलेंसिंग फिगर इधर आ रही है डेबिट साइड में तो वो क्या होता है, गुडविल। अगर बैलेंसिंग फिगर क्रेडिट साइड में आ रही है तो वो आपका क्या होता है, कैपिटल रिजर्व। सिंस यहां पर डेबिट साइड में आ रही है तो वो 2,12,800 का हमने क्या लिख दिया, गुडविल लिख दिया। थर्ड आपका क्या है, अब इस केस में ये तो मैंने क्लोज कर दिया, ये रहता है लिक्विडेटर्स को आपने डिस्चार्ज कैसे किया। आपको याद होगा हमने कैसे डिस्चार्ज करा था, एक तो कैश पेमेंट से, एक शेयर्स इश्यू करके। तो वही एंट्री है, लिक्विडेटर्स ऑफ गुंजन लिमिटेड 15 लाख की परचेज कंसिडरेशन, कैश 1,50,000 का जो हमने पहले ही सॉल्व करा था। और इस केस में इक्विटी शेयर्स कैसे थे कि 15 रुपीज का मार्केट इशू मार्केट प्राइस या इशू प्राइस है, आपकी फेस वैल्यू 10 रुपीज की थी, तो इक्विटी शेयर कैपिटल में 10 रुपीज आ जाएगा और सिक्योरिटीज प्रीमियम में 5 आ जाएगा 90,000 के हिसाब से। नेक्स्ट जो आपकी अमाउंट एंट्री थी, ये वाला पोर्शन था कि डिबेंचर्स को आपने कैसे डिस्चार्ज करा है। आपने इसको इस केस में 96% पे इशू करा, दैट इज 4% का आपने क्या दिया, डिस्काउंट। अब इस केस में हम क्या कर सकते हैं, एक अजम्पशन ले सकते हैं कि लेट अस अज्यूम कि डिबेंचर्स की फेस वैल्यू कितनी थी, 100 रुपीज की, और 96% में उसने इशू करा, इसका मतलब 4 रुपीज का उसने क्या दिया, डिस्काउंट। तो 96 आपका क्या हो जाएगा, इशू प्राइस। इस केस में आप क्या करोगे, नंबर ऑफ डिबेंचर्स कैसे कैलकुलेट करोगे, वो कैलकुलेट करोगे 1,20,000 डिवाइडेड बाय 96, यानी कि जो आपका आएगा 1,250 डिबेंचर्स। अब इस केस में आपने क्या करा, जर्नल एंट्री क्या होगी, 12% डिबेंचर्स अकाउंट डेबिट, डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ डिबेंचर्स अकाउंट डेबिट टू 14% डिबेंचर्स, जिसमें 4 रुपीज का डिस्काउंट था और 100 रुपीज की हमारी क्या थी, फेस वैल्यू थी। और आप ये नीचे वर्किंग नोट भी देख सकते हो फॉर योर रेफरेंस, ठीक है। दिस इज अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस इज फॉर योर प्रैक्टिस। व्हाट इज बीइंग गिवन इज द अनाथ लिमिटेड की जो है आपको बैलेंस शीट गिवन है। अनाथ लिमिटेड वॉज एब्जॉर्ब बाय दी नाथ लिमिटेड, यानी कि नाथ लिमिटेड ने नाथ लिमिटेड को क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। On the following terms and conditions, first assume all the liabilities and to acquire all the asset except investment which were sold by Anath Limited at 90% of book value. मतलब उसने उसकी सारे assets and liabilities लिए हैं, सिर्फ investment नहीं ली 1,15,000 की जो Anath ने खुद ही sell करी है, कितने पे, 90% book value पे। सेकेंड आपका क्या है, डिस्चार्ज द डिबेंचर्स ऑफ अनाथ लिमिटेड एट अ डिस्काउंट ऑफ 10% बाय द इशू ऑफ 14% डिबेंचर्स ऑफ रुपीज 100 ईच इन नाथ लिमिटेड। थर्ड पॉइंट, ट्रेडमार्क्स वर फाउंड यूजलेस। परचेज कंसिडरेशन कैसे डिस्चार्ज करी है, इशू ऑफ 1 इक्विटी शेयर ऑफ रुपीज 10 इन नाथ लिमिटेड इशूड एट रुपीज 12 and a cash payment of rupees 3 for every share in Anath Limited, meaning that for one share in Anath Limited क्या क्या payment करी है, एक तो 3 rupees per share और एक क्या दिया है, one share दिया है 12 rupees का। Pay the cost of absorption ₹5,600 as a part of purchase consideration. Now this point is important as इसमें यह लिखा हुआ है कि यहां पर realization expenses जो है या absorption के जो cost है वो कौन bear कर रहा है, वो purchasing company bear कर रही है, that is Nath company. Anath Limited sold in the open market half of the shares received from Nath Limited at ₹15 per share. जो उसको 12 रुपीज में शेयर मिले थे वो उसने जो है सेकेंडरी मार्केट में 15 रुपीज में सेल कर दिए, यानी 3 रुपीज का प्रॉफिट अर्न कर लिया। शो द नेसेसरी लेजर अकाउंट इन द बुक्स ऑफ अनाथ एंड द जर्नल एंट्रीज इन द बुक्स ऑफ द नाथ लिमिटेड। तो सबसे पहला स्टेप हमारा क्या होता है कि हम परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट करते हैं, नेट पेमेंट मेथड से कैलकुलेट करेंगे विद दी हेल्प ऑफ दिस पॉइंट, फोर्थ पॉइंट। तो क्या करा है, एक तो कैश पेमेंट है 3 रुपीज की और इश्यू ऑफ शेयर्स है 12 रुपीज का। नंबर ऑफ शेयर्स अनाथ लिमिटेड के पास कितने हैं, 90,000। सो देयर बाय व्हाट यू वुड बी योर सोल्यूशन, इट वुड बी इक्विटी शेयर्स नाथ लिमिटेड में कितने इशू प्राइस था, 12 रुपीज का, 90,000 into 12, 10,80,000।
कैश पेमेंट 3 rupees पर शेयर की 90,000 into 3 2,70,000 एंड टोटल कम्स आउट टू बी 13,50,000। अगेन जैसे हमने रियलाइजेशन में करा था प्रीवियस क्वेश्चन में कि हम पहले सारे एसेट्स को क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हो तो इस केस में क्या है कि बिल्डिंग है 4,25,000 की, क्लोज कर दी। प्लांट एंड मशीनरी क्लोज कर दिया, फर्नीचर क्लोज कर दिया, ट्रेडमार्क क्लोज कर दिया, इन्वेस्टमेंट क्लोज कर दी, डेटर क्लोज कर दिया, स्टॉक क्लोज कर दिया और बैंक पूरा का पूरा क्लोज कर दिया, क्योंकि अनाथ लिमिटेड कुछ भी बियर नहीं कर रहा। जो एक रियलाइजेशन एक्सपेंसेस हैं वो भी नाथ लिमिटेड बियर कर रहा है। दूसरा, लाइबिलिटीज क्लोज करोगे इस साइड में, तो लाइबिलिटीज की अगर मैं बात करूं तो इक्विटी शेयर नहीं लेते, जनरल रिजर्व सरप्लस नहीं लेते, बिकॉज ये इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट में जाएगा। आउटसाइड लाइबिलिटीज सिर्फ कौन सी है, 12% डिबेंचर्स और क्रेडिटर्स, जो कि मैंने यहां पर ले ली। उसके बाद नेक्स्ट आपकी, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में करा था, परचेस कंसिडरेशन ड्यू। परचेस कंसिडरेशन कितनी आई थी, 13,50,000 की, तो नाथ लिमिटेड 13,50,000। अब इस केस में हमने क्या करा है कि जो बैंक इन्वेस्टमेंट सेल करी है तो उसकी एंट्री है, दैट इज कितनी, 1,15,000 का 90% पे सेल हुई थी, 1,03,500। माई एंट्री वुड बी बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट। उस केस में नेक्स्ट आपका क्या है, जो आपका सिक्स पॉइंट था, यानी कि ये वाला जिसमें हम बोल रहे थे आधे शेयर जो है हमने 15 rupees में सेल कर दिया, तो सिर्फ जो प्रॉफिट वाला पोर्शन है वो हम रियलाइजेशन अकाउंट में डालेंगे। तो फॉर योर रेफरेंस एंट्री क्या होगी इस पेज पे, कि आप देखिए कि बैंक अकाउंट टू शेयर्स इन नाथ लिमिटेड कितने शेयर्स, आधे, दैट इज 90,000 का हाफ 45,000 इंटू कितने रुपीज में सेल करें, 15 में 6,75,000। प्रॉफिट का जो पोर्शन है वो मैं किस में ट्रांसफर कर दूंगी, रियलाइजेशन में। 15 rupees में सेल करें हैं, 12 rupees में हमें मिले थे, तो 3 rupees का मुझे क्या हो गया प्रॉफिट, तो 45,000 into 3 दैट इज 1,35,000 ये रियलाइजेशन में ट्रांसफर हो जाएगा। तो कमिंग बैक टू अवर रियलाइजेशन अकाउंट, तो मैंने यहाँ 1,35,000 डाल दिया। अब जब आप इस अकाउंट को क्लोज करोगे तो आपको बैलेंसिंग फिगर में यहाँ पर क्या दिखाई देगा, प्रॉफिट, जो आप किसको दे दोगे, इक्विटी शेयर होल्डर को। नेक्स्ट आपका क्या, नाथ लिमिटेड का अकाउंट, यानी कि जो हमारा डेटर है, जो हमारी बिजनेस परचेस कर रहा है नाथ लिमिटेड का, यहाँ पे कौन सी एंट्री, परचेस कंसिडरेशन ड्यू 13,50,000 और परचेस कंसिडरेशन डिस्चार्ज कैसे हुई है, बाय टू मीन्स बैंक एंड इक्विटी शेयर्स इन नाथ लिमिटेड ऑलरेडी कैलकुलेटेड। नेक्स्ट हम कौन सा अकाउंट बनाएंगे यहाँ पर, बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट के केस में क्या है, सबसे पहले तो ओपनिंग बैलेंस जो बैलेंस शीट में गिवन था, ठीक है, और वो हमने कहाँ ट्रांसफर कर दिया था, रियलाइजेशन अकाउंट में। और कहाँ कहाँ से आपको पैसे आए हैं, परचेस कंसिडरेशन मिली है 2,70,000 की, इन्वेस्टमेंट सेल करी है 1,03,500 की, और शेयर सेल करे हैं 15 rupees के हिसाब से 6,75,000। जो इसका बैलेंसिंग है वो हम कहाँ डाल देंगे, इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट में, और वो यहां पर चला जाएगा। इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट की हम बात करें तो वापस से अगर हम अपना क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन के केस में क्या है, इक्विटी शेयर, जनरल रिजर्व, सरप्लस, ये तीनों कहाँ चले जाएंगे, यहां पर जो मैंने यहां डाल दिए। रियलाइजेशन का जो प्रॉफिट आया था वो यहां पर डाल दिया, और ये बैंक का जो बैलेंस यहीं से हमने ट्रांसफर करा है, और शेयर्स इन नाथ लिमिटेड हमने उनको दिया क्या, शेयर्स इन नाथ लिमिटेड, सिंस आधे हम सेल कर चुके हैं तो हमने उनको सिर्फ कितने शेयर्स दिए हैं, 45,000 शेयर्स दिए हैं, कितने रुपीज वाले, जो इशू प्राइस था ओरिजिनल 12 rupees में, दैट इज 5,40,000, एंड आपका ये अकाउंट क्या हो जाएगा, क्लोज, ठीक है। सो उस केस के अंदर क्या है, अब हम वी आर डन विद दी बुक्स ऑफ अनाथ लिमिटेड, नाउ वी विल स्टार्ट विद दी जर्नल एंट्री इन दी बुक्स ऑफ दी नाथ लिमिटेड। सबसे पहली एंट्री हमारी क्या होगी, परचेस कंसिडरेशन ड्यू की, दैट इज बिजनेस परचेस टू लिक्विडेटर्स ऑफ अनाथ लिमिटेड, ठीक है, दैट इज 13,50,000 ऑलरेडी कैलकुलेटेड। दूसरा, उसने क्या क्या लिया है, बिल्डिंग ली थी 4,25,000, प्लांट एंड मशीनरी ली थी, फर्नीचर लिया था 75,000 का। देखिए हमने यहाँ पर ट्रेडमार्क नहीं लिए क्योंकि थर्ड पॉइंट में लिखा था कि ट्रेडमार्क्स क्या है आपके, यूजलेस, ट्रेडमार्क नहीं लिए। इन्वेस्टमेंट फिर नहीं लूंगी क्योंकि इन्वेस्टमेंट मैं ऑलरेडी सेल कर चुकी हूँ। डेटर लूंगी, स्टॉक, बैंक, देन लाइबिलिटीज। लाइबिलिटीज के अंदर क्या क्या लिया था, एक तो ये 12% डिबेंचर्स, 12% डिबेंचर्स जो है वो किस में लिए थे, अगर आप यहाँ पर देखो तो वो मैंने 10% डिस्काउंट में लिया है, दैट इज डिबेंचर्स थे कितने के, 4,00,000 माइनस 10%, दैट इज 40,000 माइनस, तो कितना हो जाएगा, 4,00,000 माइनस 40,000, दैट इज
3,60,000. तो डिबेंचर्स लिए 3,60,000 में, क्रेडिटर्स सेम अमाउंट से, बिजनेस परचेज वही परचेज कंसिडरेशन का अमाउंट, बैलेंसिंग फिगर जो है वो डेबिट साइड में आ रही है, दैट इज गुडविल 3,88,000 रुपीज का. नेक्स्ट, आपने डिस्चार्ज कैसे करी परचेज कंसिडरेशन? कैश देकर और शेयर्स देकर, जिनकी फेस वैल्यू थी 10 रुपीज की, 2 रुपीज का प्रीमियम था, तो 90,000 × 10, 90,000 × 2. सिंस रियलाइजेशन एक्सपेंसेस जो हैं वो नाथ लिमिटेड ने बियर करें, तो एंट्री वुड बी गुडविल टू बैंक 5,600, 5,600. एंड लास्ट, जो डिबेंचर्स इशू करे थे, यहां पर गिवन था आपके पॉइंट में कि 12% डिबेंचर्स के बदले में 14% डिबेंचर्स दिए 100 रुपीज के, तो वही चीज हमने यहां पर करी है, दैट इज 12% डिबेंचर्स टू 14% डिबेंचर्स, अमाउंट वही जो हमने ऊपर वाली जर्नल एंट्री में लिया है, दैट इज 3,60,000 में. सो दैट वुड बी 3,60,000 and 3,60,000. So we are done with the questions of amalgamation. If you have any doubt or any concern, or you want the pictures of the questions separately, you can drop a comment with your email ID. I will send you the questions. And if you have liked the content of the video, then please like and do subscribe for the future videos. Thank you. Bye bye.